उफ ओह। देखिए दोस्तों, ये मालती चौहान का अंतिम दर्शन लाइव चल रहा है, जिन्हें जलाया जा रहा है। बताइए, जो इतना कि इतने लोगों को खुश रखती थी, इतना पैसा कमाती थी, इतना सब कुछ अर्जी, उसको आज ये क्या उसको बोलते हैं, खर पतवार से जलाया जा रहा है। उसके लिए चंदन का लकड़ी तक व्यवस्था नहीं है। उसको तो चंदन के लकड़ी से जलाना चाहिए। ये लोग इतना भी व्यवस्था नहीं कर पाया। और सुनने में ये भी आ रहा है कि उनके पेट में बच्चा था। और देखिए, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और भी बहुत कुछ अपडेट आप लोगों को हम देने वाले हैं। उनके पेट में बच्चा था, शायद 6-7 महीने का। ये जब जल रहा था, सुनने में ये भी आ रहा है कि जब जल रहा था, तो आप लोग वीडियो में देखेंगे भी, आगे वीडियो को पूरा देखिएगा। जब जल रहा था तो पेट से कुछ आवाज़ निकल करके आई, और लोग बोल रहा है कि ये आश्चर्यचकित करने वाला आवाज़ था। पेट से आवाज़ जो आई वो माँ माँ कह करके आवाज़ आई। ठीक है दोस्तों, बताइए, ऐसा दर्दनाक हादसा हो गया। देखिए, आप लोग वीडियो में देखते रहिए कैसे कैसे क्या होता है। इसके जो नाना हैं और मामा हैं, वो युवराज को लेकर के अपने हाथों उसके मालती चौहान को, यानी कि वो बच्चे अपने माँ को मुखाग्नि देने के लिए, वो अपने गोद में उसके नाना लेकर के और मुखाग्नि देने के लिए 5 बार घूम रहे हैं, और घूम करके उसको मुखाग्नि देंगे। देख, बताइए, इतना बड़ा हादसा हो गया। और गोरखपुरिया भौजी इसमें एक है, आप लोग वीडियो में देखते रहिए। और एक गोरखपुरिया भौजी है जो कि ये महिला समाज सेवक को गाली दे रही है, बोल रही है। ये नहीं देख रही है कि आगे क्या होगा। उसके परिवार के साथ खड़ी नहीं है। कभी उसके बच्चे को गोद में लिए हुए फोटो आप लोग देखे होंगे? नहीं देखे होंगे। बताइए दोस्तों, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगला एक बहुत बड़ा अपडेट आने वाला है। आप लोग जितना सब्सक्राइब कीजिएगा उतने लोगों के पास पहुंचेगा। बहुत बड़ा अपडेट आने वाला है। रियल कातिल कौन, इसका आप लोग लाइव अपडेट दिखाएंगे आप लोगों को। जो भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइव अपडेट दिखाएंगे। ठीक है।